कितने दिन है मेरे पास? यही कोई 10-15 दिन। मुट्ठियों से कैसी बातें कर रहा है? देखता नहीं मैं तुम्हारी माँ की जैसी हूँ? आमच्या डोक्याला त्रास देऊ नका। अरे साले तेरे को क्या पड़ी है दूसरे के काम में टांग अड़ाने की? चल निकल यहाँ से, वरना उस बुड्ढे के साथ जो नहीं किया वो तेरे साथ करूंगा मैं। देख अर्शद, मैं तुझसे तेरी गन मांग रहा हूँ, प्लीज मुझे अपनी गन दे दे। ये तेरे इरादे नेक नहीं लग रहे यार। मुझे इस शहर के हालात नेक नहीं लग रहे अर्शद। उम्र क्या है तुम्हारी? तेरी उम्र क्या है? उम्र क्या है? मेरी उम्र जानकर क्या करेगा? मैंने पूछा तेरी उम्र क्या है? क्या करता मैं इस उम्र में? क्या करता इस उम्र में? अब मैं अपनी जवान बेटी की दलाली करता, मारता नहीं साले को। अरे एक बात बताओ, कोई पब्लिक को दिन दहाड़े मार देता है सरेआम, और पुलिस हाथ पे हाथ धरे बैठी रहती है। मैं तो कहता हूँ अभी ऐसे लोगों की ही जरूरत है। आज मैं एक और खून कर चुका हूँ।